स्माइल। नमस्ते दोस्तों, मैं हीलर रूबी कुमारी आज आप लोगों को पतंजलि का एक मेडिसिन बताऊंगी जिसका यूज करके आप अपने ठंड बच सकते हो, सर्दी खांसी से बच सकते हो, अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर सकते हो, अपनी इम्यून पावर को बढ़ा सकते हो। तो ये एक मेडिसिन है सिला तुलसी। जो इसमें मैं क्या क्या मिला हुआ है मैं ये आज आप लोग को बता दूँ। तरह का तुलसी का यूज हुआ और शिलाजीत का यूज हुआ जो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर आपको अभी ठंड का मौसम है, बहुत ठंड बढ़ी हुई है, तो अभी ठंड में जिन भाई बहन को बहुत ज़्यादा ठंड लगता हो वो अपने पैकेट में इसको रखें और हर 4 घंटे पे 4 ड्रॉप आप इसको लिया करें, जिससे ताकि आप अब ठंड से बच सकते हो और अपनी दिनचर्या अपने काम को कर सकते हो अच्छे से, और आपको एनर्जी भी इससे मिलेगी। और हाँ, जिन जिन बच्चे को सर्दी खांसी हमेशा होता रहता है, हमेशा वो परेशान रहते हैं सर्दी खांसी से ठंड के कारण या किसी को एलर्जी के कारण, तो वो भी यूज कर सकता है। 2-2 ड्रॉप, बच्चे हैं तो 2 ड्रॉप दीजिए, अगर बड़े हैं तो 4-4 ड्रॉप हर 4 घंटे पे, या कहो तो दिन भर में 3 से 4 टाइम आप ले सकते हो। 2-2 ड्रॉप करके 3 टाइम लीजिए, या फिर 4-4 बड़े हैं तो 4-4 ड्रॉप करके आप 3 टाइम लीजिए। और अपने सर्दी खांसी को दूर भगाइए। रेस्पिरेटरी सिस्टम के जिनको प्रॉब्लम है वो भी बहुत अच्छे से इस सिला तुलसी को यूज कर सकते हैं और अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। दूसरी चीज़ है कि इन्हें सिला तुलसी किन्हें नहीं लेना चाहिए, तो हाँ, जब जितनी भी हमारी बहनें हैं और वो जब भी पीरियड का टाइम हो उनका, तो आप सिला तुलसी का यूज ना करें। उससे क्या होगा, अगर आपने उस दौरान सिला तुलसी आपने लिया तो आपका ब्लीडिंग बढ़ सकता है, आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो बस जब भी अब लगे आपको कि मेरा प्रॉब्लम, मैं पीरियड में हूँ, तो आप सिला तुलसी यूज ना करना। बस 5 डेज नहीं करना है आपको, फिर आप सिला तुलसी ले सकते हैं और इसके बेनिफिट को आप देखना। ये सिला तुलसी बहुत सारी दवाइयाँ पतंजलि की है, वो सबके घर में होना चाहिए। जैसे सिला तुलसी का मैंने आज यूज बताया आपको, फिर मैंने आई ड्रॉप बताया था, उसके बाद मैंने आपको दीपधारा का यूज बताया। तो ये सब मेडिसिन बहुत यूजफुल है और हम सब अपने घरों में रखें और इसका फ़ायदा उठाएं। स्माइल। नमस्ते दोस्तों।